सजा चुल्ला बलिया शुक्र रबा सजा चुल्ला बलिया सजा चुल्ला बलिया मूलचंद, कहां लैलपुर कहां झेलम, किसे पता था कि हम दोनों एक दिन इकट्ठे एक ही थाली में खाना खा रहे होंगे। उत्तम सिन्हा, हमारी दोस्ती मुसीबत में पली है। रिफ्यूजी कैंप में जब मेरा कोई ना था तो तुम मेरा सहारा बने। तुम्हारा साथ पाकर सगे भाई की कमी पूरी हो गई। सगा भाई तो नाम का होता है, जिसके साथ पगड़ी बदल ली और एक ही लुक में मैं से हिस्सा बटा लिया, वही रिश्ता सच्चा। प्रेम करे, हरी मिर्च तो ले आ। भाभी, तेरे हाथ के बने खाने में बड़ा रस है। झूठे मुंह से झूठी तारीफ। सच कहता हूँ भाभी, घी का तड़का लगाओ साग में तो पेट में फुलझड़ियाँ झूटने लगती हैं। प्रेम करे, जैसी तिक्खी तू ऐसी तिक्खी दे तेरी हरी मिर्च। ओफो। पुष्पा, मुंह जल गया भाई, गुड़की डली तो ला। बस अब नहीं खा जाएगा। गुड़ खा यारा। लो प्राजी, मुंह मीठा करो। प्रजाई जी, तुहाडे हाथ की कोई भी चीज तो मिठी है। मैं मूलचंद, तेरे साथ बैठ के खाने का मजा आ जाता है। ओ, अकेला तो पूत खाने खाता है। ये रिफ्यूजी जब से यहाँ आए हैं, मेरा तो धंधा चौपट हो गया। रुपए लेने के वक्त मिन्नतें करते हैं, देने के वक्त आंखें दिखाते हैं। बुरा वक्त आ गया। तो फिर क्यों देता है उधार? अगर उधार ना दूं तो काम कैसे चले? आज तक सूद ही हाथ में आया है, मूल खड़े का खड़ा। वो कहाँ गया है बंदर की औलाद? वही बैठा होगा उस दीपूती पुष्पा के पास। जा, उसको पकड़ के ला। भोलू, ओ भोलू, वे भोलू, मर जाए तू, डस जाए तुझे काला नाग, कहाँ मर गया? भोलू, वे भोलू। ले बेटा, जल्दी से लड्डू खा के भाग जा, तेरी माँ बुला रही है। चाची, एक लड्डू और दे दे तब जाऊंगा। यहाँ बैठे अपनी सगी माँ के पास,
नासपुटे चल मेरे साथ। क्यों मार रही है बेचारे को? है क्यों मार रही हो? अरे बेटा मेरा है या तेरा? बेटा किसी का भी हो, वो मार का नहीं प्यार का भूखा होता है। अरे जा ज्यादा चतुराई ना छाट, लड्डू खिलाकर मेरे बेटे को अपने बस में करना चाहती है? अरे तेरी निगाह तो मोहल्ले के हर बच्चों पर है। ना मुराद, खुद तो जन नहीं सकी, दूसरे के जने को अपनी झोली में डालना चाहती है। ऐसी बातें मुंह से मत निकाल, भगवान से डर। अरे क्यों ना कहूँ सच्ची बात, तेरा दिया नहीं खाती हूँ मैं। अरे 12 बरस में तो घूरे पर भी फूल की लगता है, तू तो 12 बरस में बलूंगड़ा तक जन नहीं सकी, बाज का तो साया भी बुरा। चल मर घर। चाची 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 चल। क्या बात है? कुछ नहीं। इतनी खामोश क्यों हो? बोलो तो सही। क्या बोलूं? क्या हर बात बोलकर ही कही जाती है? कुछ तो कहो। मेरा अंग अंग कहता है कि मैं सब समझता हूँ, जानता हूँ, लेकिन इसमें ना तेरा दोष है ना मेरा। तो फिर किसका दोष है? रब की मर्जी। मैंने रब का क्या बिगाड़ा? वो कौन से जन्म का बदला ले रहा है मुझसे? मैंने तो उसके सारे व्रत सारे नियम निभाए हैं, फिर मेरी ही कोख क्यों खा ली? उठाया चिड़िया का बादशाह और ये फेंकी ईंट की दुगी। चल बनते चल शेर। चलिए खान साहब, ये लो। ये हुक्म का गुलाम कहाँ हमारा? पान की बेगम आ जाती तो मजा आ जाता। अरे देला, वो आ रही तेरी पान की बेगम। पत्ता फेंक भेज दिया ले, क्या सोच रहा है? अच्छा वही है तेरी पान की बेगम जिस पर सारे गांव की नजर है। सबकी आंखें फोड़ दूंगा शेरे। बल्ले लगता बहुत सा बारूद भर रखा सीना में। इसे देखकर तो जी चाहता है कि कान पड़वा कर कुंडल डाल लूं और जोगी बन जाऊं।
मेरी पौना बुआ। जीती रहो जीती रहो। गुड़ सुहागन। क्या बात है, इतनी धूप में कहाँ से आ रही है? राम प्यारी के बेटे का मुंडन था। अच्छा, बड़ी रौनक थी। पटियाला से नानकू हलवाई को बुलवाया था, मोती चूर के लड्डू बने थे, इसीलिए बुआ इतनी खुश है। ये बता तू कब खिलाएगी लड्डू अपनी बुआ को? ये कौन सी मेरे बस की है, सब रब की मर्जी। बंदे की मर्जी भी तो कोई चीज होती है, क्यों ढेरी ढाए बैठी है? हर जगह की खाक छान मारी बुआ, बड़े बड़े हकीमों का इलाज कराया, टोने टोटके किए, देवी देवताओं के आगे माथा रगड़ा, चंड देवता की पूजा की, पर मेरी को खरी न हुई। सुन, क्या मूलचंद में कोई खराबी है? कोई खराबी नहीं है, भाग तो मेरे खराब है। अपने भाग को काहे कोसती है? घर में अनाज के भरौले भरे पड़े हैं, घी के कुप्पे, दूध दही के मटके। इसी बात का तो दुख है बुआ, सब कुछ होते हुए भी कुछ भी नहीं है। आंगन में किलकारी मारने वाला, तोतली बातें करने वाला ना हो तो मर्द के होते सोते सब कुछ सुना लगता है। सुन, अगले सोमवार को अमावस का मेला जुड़ने वाला है, वहां जाकर सरोवर में स्नान करे और गुरु के दरबार में मिन्नत मांगे तो शायद रब तेरी सुन ले। पुष्पा, हम कल अमावस के स्नान के लिए जा रहे हैं, तू भी चल हमारे साथ, चलेगी ना? सोच तो रही हूँ। चतुर्दिशा की नो बल अपना सिर ऊपर कर तारियो, चतुर्दिशा की नो बल अपना सिर ऊपर कर तारियो, कृपा कटाक अवलोकन कीनो दास का दुख बिधारियो, कृपा कटाक अवलोकन कीनो दास का दुख बिधारियो, हर जन राखे गुरु गोविंद राखे गुरु गोविंद, हर जन राखे गुरु गोविंद राखे गुरु गोविंद, कंठ लाए अब गुण सब मेटे त्याल पुरख बख्शंद, कंठ लाए अब गुण सब मेटे त्याल पुरख बख्शंद, जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, नानक दास मुख। हे वाहे गुरु, मेरे सच्चे पातशाह, मेरी मुराद पूरी कर, बख्शिश कर, मेरे छोले में बच्चे की दात बख्श, उसे मैं तेरा सच्चा सेवक बनाऊंगी। सोई सोई देवे, नानक दास मुख ते जो बोले, नानक दास मुख ते जो बोले यौआ सच होए, जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, नानक दास मुख ते जो बोले, नानक दास मुख ते जो बोले
पियावा सच हो जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे नानक दास मुकते जो बोले नानक दास मुकते जो बोले पियावा सच हो जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे जो मगे ठाकुर अपने ते सोई सोई कहाँ से आ रहे हो भक्तो? अमावस के मेले में गए थे गुरु के दरबार मत्था टेकने। आखिरी बस निकल गई और बारिश ऐसी जैसे आसमान फट पड़ा। बारिश तो भगवान इंद्र का वरदान है भाई, आसमान से अन्न बरस रहा है, महीनों की प्यासी धरती अपनी प्यास बुझा रही है। महाराज, रात कटने का ठिकाना मिलेगा? भोले शंकर के घर में सबके लिए ठिकाना है, सबके लिए जगह है। अमावस का स्नान पुण्य कारक होता है। चंद्रमा भले ही ना निकले लेकिन आसमान के काले पर्दे के पीछे किरण का बीज छुपा होता है। ये कोठरी है, ये लालटेन उठाओ लगाओ जिस तरह। पुष्पा, तुम यहां आराम करो, मैं बाहर सो रहा हूं। अरे तेरी निगाह तो मोहल्ले के हर बच्चों पर है, तू तो जन नहीं सकती ना मुरस, दूसरों के जनों को अपनी तरफ खींचना चाहती है। सुन, अगले सोमवार को अमावस का मेला जुड़ने वाला है, वहां जाकर सरोवर में स्नान करे और गुरु के दरबार में मिन्नत मांगे
तो शायद रब तेरी सुन ले। मैं अमावस के स्नान को चली जाऊं? तेरी इच्छा है तो जरूर चली जाए। हे वाहे गुरु, मेरे सच्चे पातशाह, मेरी मुराद पूरी कर, बख्शिश कर, मेरे झोले में बच्चे की दात बख्श, उसे मैं तेरा सच्चा सेवक बनाऊंगी। चूल्हा बलिया, सांझा चूल्हा बलिया।